हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इंस्टाग्राम कॉल में देखिए इस तरह से योर ऑडियो इज नॉट वर्किंग प्रॉब्लम आ रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। देखिए इसके लिए इंस्टाग्राम ऐप पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है। कुछ देर तक ऐप पर टच करके रखे रहेंगे तो यहाँ पर इस तरह से ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना। अब देखिए सबसे पहले यहाँ फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना। फिर देखिए यहाँ परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब आना है नीचे, यहाँ पर देखिए जो परमिशन अलाउ नहीं रहेगा उन्हें अलाउ कर देना। जैसे कि हम नीचे क्लिक करते हैं इन परमिशन पर, देखिए यहाँ पर जो ऊपर ऑप्शन रहेगा अलाउ का, इस पर आप क्लिक करके बैक आ जाएंगे तो परमिशन अलाउ हो जाएगा। इस तरह से चेक करके देखिए जो सबसे ऊपर ऑप्शन रहेगा सभी को आप क्लिक करके अलाउ कर देना। देखिए हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। अब आना है बैक और अब यहाँ पर थोड़ा नीचे स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। फिर देखिए नीचे क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। तो अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर को ओपन करके चेक कर लेना, यहाँ इंस्टाग्राम सर्च करके अगर इंस्टाग्राम का अपडेट आया रहेगा तो इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। इतना चेक करने के बाद बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना। और अब यहाँ से हम देखिए कॉल करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो देखिए इस तरह आपका 100% ठीक हो जाएगा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।